गुड मॉर्निंग गाइस, हाय गाइस। देख सकते हो जब मैं सुबह उठती हूँ तब बहुत बारिश हो रही है और इसलिए मैंने स्कूल की छुट्टी भी करी है आज। और देख सकते हो पूरी गली में पानी पानी हो रखा है गाइस, पूरी गली में। और अभी 8:30 बज गए, अभी तक सूरज नहीं निकला है और मैं भी नहीं गया, मेरे भैया भी नहीं गए। बहुत तेज से बारिश हो रही है और यहाँ पे बादल गरज रहे हैं और बिजली भी कड़क रही है। और यहाँ पे बच्चे जा रहे हैं 2-4 और हमारे बच्चे स्कूल के बच्चे जा रहे हैं। कल भी आ रहे हैं बच्चे, 2 आ रहे हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? ये हमारे फ्रेंड है, ये हमारी गली में ही रहते हैं, ये शायद स्कूल नहीं जा रहे हैं। ये भी यूट्यूबर है। हेलो गाइस, ये स्कूल नहीं जा रहे, देखो कितनी मौत कर रहा है। ये ऐसे नाच रहा है डे में। और ये आज हम कुछ मम्मी से अच्छा बनवाएंगे और घर पे ही खाएंगे, बहुत एंजॉय करेंगे। छुट्टी है, मैं भी खाऊंगा। रुको जरा, सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने।